सर्दियां जा रही हैं और मौसम धीरे धीरे करके बदल रहा है। ऐसे में बदलते मौसम के साथ जुकाम, खांसी आम समस्या है। खांसी एक नेचुरल रिफ्लेक्स है जो आपके लंग्स की सुरक्षा करती है। खांसने से आपके फेफड़ों में छिपी हानिकारक चीज़ें साफ हो जाती हैं, जिससे गंदगी दूर होती है। लेकिन कई कफ वायरल इन्फेक्शंस जैसे कोल्ड और फ्लू से पैदा होते हैं, जहां कई बार कफ अपने आप ठीक हो जाता है। वहीं कभी कभी आपको कफ के लिए दवा भी लेनी पड़ सकती है। नॉर्मली खांसी दो तरह की होती है, एक तो कफ वाली, दूसरी सूखी खांसी। ज़्यादातर लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं होती, जिसके चलते वो एक ही तरह के सिरप का सेवन दोनों ही खांसियों में करते हैं। ये सबसे बड़ी भूल होती है।